गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको JBL रिपेयरिंग करके दिखाएंगे। ये देखिए, ये हमारा डबल स्पीकर वाला JBL है। तो चलिए इसे चेक करते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए इसका पावर बटन को दबाते हैं। ब्लूटूथ मोड। ये देखिए हमारा सेट ऑन हो गया है। तो चलिए इस तरफ पेन ड्राइव को लगाते हैं। ये देखिए, इसमें हमने पेन ड्राइव को लगा लिया है, फिर भी इसमें से हमारा गाना नहीं बज रहा है। इसमें हम 3-4 को पेन ड्राइव लगा चुके हैं, कोई भी पेन ड्राइव हमारा इसमें सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो चलिए इसे खोलते हैं और इसके सॉकेट को देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो पहले इसे हम खोल लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। पहले इसे खोल लेते हैं। इसे हमने खोल लिया है। तो क्या प्रॉब्लम है, किसके चलते इसमें हमारा पेन ड्राइव सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो चलिए चेक करते हैं। तो इसमें हमारा इसमें से कोई भी प्रिंट उखड़ा हुआ नहीं है। तो सबसे पहले इस ट्रैक को चेक करते हैं कि ये ट्रैक हमारा सही है या ख़राब है। तो चलिए आपको मल्टीमीटर से चेक करके दिखाते हैं। तो मल्टीमीटर को हम बाजार के रेंज पे सेट करेंगे इस जगह पर। इसमें हमारा बीप का साउंड देगा। तो बैटरी को निकाल देते हैं। चलिए चेक करते हैं। तो ये वाला पॉइंट हमारा प्लस का है और इस तरफ का इसका ये माइनस का है, जिसमें हमारा ग्राउंड में जुड़ा हुआ है। तो चलिए आपको चेक करके दिखाते हैं। इसमें हमारा इस तरह का साउंड देगा। ये वाला पॉइंट हमारा प्लस का है और इसमें हम बैटरी के प्लस वाले पॉइंट पर टच करेंगे। ये देखिए, इस जगह तक हमारा प्रिंट सही है। चलिए इस तरफ देखते हैं। ये वाला पॉइंट हमारा माइनस का है और इस तरफ का इसको हम बॉडी में माइनस में टच करेंगे। ये देखिए, मतलब कि जो हमारा प्रिंट है ये बिल्कुल सही है। इसमें से ही हमारा सपोर्ट नहीं कर रहा है पेन ड्राइव। तो इस जगह पर ये देखिए, इसमें से हमारा एक प्रिंट ऊपर तरफ मुड़ गया है। ये देखिए, इसमें तीनों पिन सही है। इस तरफ का जो पिन है ये इस तरफ से मुड़ गया है अंदर तरफ। तो हम ये वाला सॉकेट को चेंज करेंगे। इसमें हम ये वाला सॉकेट लगाएंगे। तो चलिए इसे लगाते हैं और उसके बाद चेक करेंगे कि ये सेट हम मतलब कि इसमें हमारे पेन ड्राइव से गाना बज रहा है या नहीं। तो पहले से हम इसी का पर सेट कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। इसमें से हमने ये वाला सॉकेट को निकाल लिया है। तो चलिए ये वाला सॉकेट को लगाते हैं, उसके बाद हम आपको चेक करके दिखाएंगे। तो पहले से इस जगह पर सेट कर लेते हैं। इसमें हमने पेन ड्राइव सॉकेट को लगा लिया है। तो चलिए स्पीकर को और बैटरी को जोड़ते हैं, उसके बाद हम आपको चेक करके दिखाएंगे। तो चलिए स्पीकर को जोड़ते हैं। ये वाला पॉइंट हमारा स्पीकर का है। तो चलिए इसे इस जगह पर सेट करते हैं। और ये रेड वाला पॉइंट हमारा बैटरी का है। चलिए इसे भी इस जगह पर सेट कर देते हैं। चलिए इसे ऑन करते हैं। ये वाला पॉइंट हमारा पावर बटन है। ये देखिए, हमारा सेट ऑन हो गया है। तो चलिए आपको पेन ड्राइव लगा के दिखाते हैं। ये देखिए, हमारा पेन ड्राइव चालू हो गया है। तो चलिए इसे सेट कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको बजा के दिखाएंगे। तो पहले इसे सेट कर लेते हैं। इसे हमने सेट कर लिया है। तो चलिए इसे ऑन करते हैं और आपको पेन ड्राइव से गाना बजा के दिखाते हैं। तो चलिए इसे ऑन करते हैं। ब्लूटूथ मोड। ये देखिए, हमारा सेट ऑन हो गया है। तो चलिए पेन ड्राइव से आपको गाना बजा के दिखाते हैं। ये देखिए, प्ले बाय USB ड्राइव। बन गए हो तुम, जिंदगी बन गए। इसमें हमारा मेन प्रॉब्लम इसका पेन ड्राइव सॉकेट का था। इसके चलते हमारा कोई भी पेन ड्राइव इसमें सपोर्ट नहीं कर रहा था। तो आप इस तरह का प्रॉब्लम को बहुत आसान तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो चलिए इसे आप ऑफ कर देते हैं।